नमस्ते व्यूवर्स, देखिए ये फोर्ड फिएस्टा है। इसका हम लोग रियर व्हील बेरिंग रिप्लेसमेंट कर रहे हैं और सामने का डिस्क फेसिंग इसका काम चल रहा है। जैसे ही फिनिश होगा हम लोग अपडेट करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। नमस्ते व्यूवर्स, ये गाड़ी में हम लोग 2 रियर व्हील बेरिंग चेंज किया है और सामने का डिस्क फेसिंग किया है। इसका ब्रेक एफिशिएंसी बराबर नहीं था और एसी का काम किया है और ये लॉक काम नहीं कर रहा था, उसका भी हम लोग सही कर दिया। मैन्युअली लॉक नहीं हो रहा था। देखिए फोर्ड फिएस्टा है, सारा काम हो चुका है इसके अंदर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।